नमस्कार दोस्तों, ऑनलाइन मेडिसिन रिव्यू चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको ट्रॉयकफ सिरप के बारे में बताऊंगा। दोस्तों ये जो ट्रॉयकफ सिरप मार्केट में आता है, ट्रॉयका कंपनी का आता है। 60 ml का बॉटल का पैक रहता है। दोस्तों ये जो 60 ml का बॉटल का पैक मार्केट में आता है, उसकी कीमत रहती है 36 रुपये यानी 36 रुपीज़। तो दोस्तों पूरी जानकारी लेंगे, दवा क्या चीज़ के लिए चलती है, इसका यूज़ कैसा करना है, इसका इफेक्ट क्या है, इसका साइड इफेक्ट क्या है। सबसे पहले दोस्तों ये दवा डॉक्टर की सलाह के अनुसार डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे लेनी चाहिए। ये दवा आपके नज़दीकी केमिस्ट की दुकान में, मेडिकल स्टोर में आपको मिल जाएगी। इसके यूजेस के बारे में देखिए, क्या चीज़ के लिए चलती है। तो दोस्तों ये जो ट्रॉयकॉफ सिरप मार्केट में आता है, मेनली कफ के लिए चलता है। दोस्तों अगर आपको खांसी की तकलीफ है, खांसी से जुड़ी सर्दी की तकलीफ है, गले में खराश है, या फिर बार बार खांसी आ जाती है, तो उससे छुटकारा पाने के लिए दवा दी जाती है। बहुत बढ़िया कॉम्बिनेशन है दोस्तों ट्रॉयकॉफ सिरप। इसके कंटेंट के बारे में देखेंगे, क्या कंटेंट कंपनी ने इसके अंदर डाला है। दोस्तों इसके अंदर टर्बिटुलाइन सल्फाइड, ब्रोमैक्सिन, ग्यूवाफेंसिन एंड मेंथॉल, 4 कंटेंट से बनी दवा है। बढ़िया कॉम्बिनेशन है। इसके साइड इफेक्ट के बारे में देखेंगे, ये दवा से आपको क्या दुष्परिणाम हो सकते हैं। दोस्तों ये दवा की वजह से आपको नौसिया की तकलीफ हो सकती है, वोमिटिंग की तकलीफ हो सकती है, पेट में गड़बड़ हो सकती है, डिजीनेस आ सकता है। दोस्तों और भी कुछ साइड इफेक्ट, रिएक्शन, एलर्जी आपको नजर आती है तो आपके नज़दीकी डॉक्टर से मुलाकात कर सकते हैं। इसके डोसेस के बारे में देखें, कैसा लेना है, कैसा यूज़ करना है। दोस्तों इसको 5 ml से लेकर 10 ml, 5 से 10 ml दिन में से 2 या 3 बार आप ले सकते हैं। डोसेस के लिए आप अपने डॉक्टर का भी सलाह ले सकते हैं। खांसी के लिए बढ़िया दवा है दोस्तों। ऐसे ही आने वाले बहुत से प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको जानकारी देते रहूँगा, इसलिए आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।